एक कहानी सुनाओ। एक तोता होता है, एक शेर होता है। तोता पाल में नहीं जाता है, दो तोते आ जाते हैं। फिर शेर आता है, दो तोते आ जाता है। पिंजरे में पड़े होते हैं, रोते हैं। फिर पिंजरा होता है, अच्छा। उसमें धूप जाते हैं पिंजरे में। अच्छा, फिर एक डब्बा होता है, बड़ा सा डब्बा। अच्छा। फिर उनके अंदर उनको डालते हैं, फिर दो तोते डब्बे से बाहर आ जाते हैं। फिर वाह, फिर दो तोते आते हैं, अपने घर में चले जाते हैं। अच्छा, फिर